आपको मोबाइल कहीं पर भी सर्च करो आपको नहीं मिलने वाले। आज मैं आप लोगों को वायरल साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ, जिनकी वजह से आपकी वीडियो वायरल होने वाली है और आपकी वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज आने वाले हैं और आपके चैनल की बहुत अच्छी ग्रोथ होने वाली है। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ वायरल साउंड इफेक्ट कौन से हैं जिनकी अलग ही लेवल का बंदा था। चल झूठा। अच्छा ठीक है, समझ गया। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्यों? क्या हुई? कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? कारण नरेंद्र मोदी।